काली खिचड़ी के साथ खाने के लिए मैं लाल चटनी बना रही, जो मेरे घर में बहुत फेमस है और सबको बहुत पसंद है। ये तीखी रहती है। अगर आप इसे कम तीखी बनाना चाहते हो तो इसमें दही शामिल कर सकते हो या मिर्ची की क्वांटिटी कम करके मिक्सर जार में जाएगी और इसे पीस लेंगे थोड़ा पानी डालकर। कुछ इस तरह रहेगी ये। आप पतला भी कर सकते हो और आप अपने हिसाब से कर सकते हो और इसमें नमक शामिल कर दीजिए। देखिए बनने के बाद इस तरह रेडी होगी। गरम गरम बहुत अच्छी लगती है। आप चाहे तो ऊपर से ऐसा थोड़ा घी डाल के भी खा सकते हो।